सो हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी एनटीसीबी 2 का एग्जाम दिए हैं और साइको की तैयारी करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। साइको की तैयारी करते समय एक बात को खास ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों को इंपॉर्टेंस देना जरूरी है। ऑनलाइन तो आप किसी भी प्लेटफॉर्म से लगा सकते हैं, लेकिन ऑफलाइन में आपको बहुत सोच समझ के लगाना पड़ता है। इसके लिए हम आपको बताने जा रहे हैं एक अच्छी बुक जिससे आप अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। आज हम आपको एक ऐसी बुक के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें आपको एक अच्छे प्रैक्टिस सेट मिलेंगे साइको के, जिसको आप प्रैक्टिस करके अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। आप ये किरण पब्लिकेशन का बुक लीजिए और इससे एक दो प्रैक्टिस सेट लगा के देखिए। ये बहुत ज़्यादा महंगी बुक नहीं है, अफोर्डेबल प्राइस में है। आप चाहे तो एक बार ट्राई कर सकते हैं। तो मेरी सलाह यही है कि आप एक बार इस बुक को ट्राई कीजिए और एक दो प्रैक्टिस सेट लगा के देखिए। इससे आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी। धन्यवाद। जय हिंद। वंदे मातरम।